बात को सबसे तेजी से कम करने वाली जो चीज है वो है अर्जुन की छाल। एक तो होती है आपके पेट की एसिडिटी, उससे भी ज्यादा खराब होती है रक्त की एसिडिटी, क्योंकि खून की अम्लता ही है जो आपको हार्ट अटैक लेकर के आती है। तो रक्त की एसिडिटी को खत्म करने की दुनिया में अगर सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में है आयुर्वेद में, तो वो वाघभट जी ने बताई है अर्जुन की छाल। नवंबर, दिसंबर, जनवरी ये 3 महीने अगर आपने अर्जुन की छाल का काढ़ा पिया तो ये पूरे साल का जमा हुआ कचरा निकालता है और अगले सालों की हार्ट अटैक की गारंटी। और शरीर में वायु का प्रकोप ठंड के दिनों में ज्यादा होता है, अगर उस समय आप अर्जुन की छाल का काढ़ा दूध में बना करके पीते हैं तो आपके लिए औषधि है। तो स्टे अवेयर, स्टे हेल्दी।